मसूरी वैसे तो काफ़ी क्राउडेड टूरिस्ट प्लेस है। आपको चाहिए कि आप मसूरी भी घूम लो और मसूरी के पास ही क्लोज टू नेचर अच्छे व्यूज़ वाली प्रॉपर्टी भी आपको मिल जाए, तो ये प्रॉपर्टी आप कंसिडर कर सकते हो। ये है द होस्टलर बाय द स्ट्रीम साइड। मसूरी में 2 होस्टलर हैं, एक मेन सिटी में है, एक जोगनी वाटरफॉल्स की साइड है। ये जोगनी वाटरफॉल्स की साइड वाला है। दूसरी अच्छी चीज़ इस प्रॉपर्टी की ये है कि ये काफ़ी पॉकेट फ्रेंडली ऑप्शन है। इंडोर गेम्स आपको काफ़ी सारे मिल जाते हैं और यहाँ आके अगर आप रुकते हैं तो बाहर निकलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वॉकिंग डिस्टेंस पे वैसे जोगनी वाटरफॉल है और रूम्स के जस्ट सामने से ही ये रिवर स्ट्रीम भी निकल रही है। तो काफ़ी अच्छा स्टे था यहाँ का। पूरा वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, लिंक बायो में है, आप चेकआउट कर सकते हैं।